नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं आपके इस चैनल न्यू गैजेट्स व्यूज में। आज हम लेके आए हैं वीवो के लेटेस्ट लॉन्च प्रोडक्ट जो कि है Vivo Y83 Pro, जो कि लॉन्च कर दिया है ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों मार्केट के लिए, जो कि है 15,990 रुपए का। अगस्त 2018 चल रहा है। ट्रेंड है नॉच वाला डिस्प्ले, साथ में है डुअल रियर कैमरे वाला यहाँ पर ट्रेंड, और साथ में 4GB 64GB हमें चाहिए 12, 13, 14,000 रुपए की प्राइस में। तो यहाँ पर तो ये कॉम्पिटिटर तो बनते ही हैं बहुत सारे, जो कि है ओप्पो, वीवो, Xiaomi, और यहाँ पर सैमसंग भी यहाँ पर बीट कर रहा है, जो कि है सैमसंग गैलेक्सी J सीरीज को लेकर। और अब हम करते हैं यहाँ पर Y83 Pro की अनबॉक्सिंग। देखते हैं 15,990 रुपए में ये फोन जो है बीट कर पाएगा वीवो का दूसरे फोन के कंपेरिजन में, जहां पर खड़ा है सैमसंग और Xiaomi, इसके अलावा ओप्पो। देखते हैं क्या ये फोन जो है कॉम्पिटिशन में खड़ा हो पाता है या फिर जो है नहीं। तो ये है Vivo Y83 Pro का बॉक्स, जहां पर मेंशन है Vivo Y83 Pro डुअल रियर कैमरा, और यहाँ पर जो इमेज लगी हुई है वो है नॉच वाले डिस्प्ले के साथ में। ये फोन कॉर्नर पे है Vivo कैमरा एंड म्यूजिक। देखते हैं बॉक्स के बैक साइड में, तो यहाँ पर जो है कुछ की फीचर जो है हाईलाइटेड है, जहां पर मेंशन है डुअल रियर कैमरा, फुल व्यू डिस्प्ले, एंड इसके अलावा जो है 4GB रैम, 64GB स्टोरेज, फिंगरप्रिंट अनलॉक, और इसके नीचे जो है यहाँ पर कुछ मेंशन है जो कि है Vivo मेड इन इंडिया, एंड यहाँ पर जो है कुछ यहाँ पर बॉक्स कंटेंट और यहाँ पर MRP वगैरह जो है मेंशन है। बॉक्स के राइट और लेफ्ट साइड में जो है यहाँ पर मेंशन है Vivo IPL स्पॉन्सर एंड Vivo कैमरा एंड म्यूजिक। बॉक्स के अप साइड में जो है कुछ भी मेंशन नहीं है, और वही सेम मेंशन है Vivo IPL स्पॉन्सर और कैमरा एंड म्यूजिक। कर देते हैं इस बॉक्स को जल्दी से अनबॉक्स, और हम देखते हैं कि इसका परफॉर्मेंस जो है हमें कैसा दिखाई देता है। बॉक्स को अनबॉक्स करते ही सबसे पहले मिलता है हमें एक छोटा सा बॉक्स। यहाँ पर अवेलेबल है एक सिलिकॉन केस, एंड इसके अलावा अवेलेबल है यहाँ पर मैनुअल गाइड, साथ में है वारंटी कार्ड, एंड इसके अलावा अवेलेबल है हमारे पास एक फोन जो कि अवेलेबल है ब्लैक कलर का। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है काफी अच्छा लुक एंड प्रीमियम जो है फील हमें जो है देखने को मिल जाता है इस फोन के साथ में। रखते हैं इसको एक पार्ट साइड में, देखते हैं इसके अलावा जो है क्या क्या एक्सेसरीज अवेलेबल है। बॉक्स में आपको जो है सिर्फ यही कंटेंट देखने को मिलते हैं, जो कि है एडेप्टर, डेटा केबल, एंड यहाँ पर सिलिकॉन केस, और यहाँ पर क्विक स्टार्ट मैनुअल गाइड, और यहाँ पर इंजेक्ट टूल पिन। करते हैं इन सारी एक्सेसरीज साइड में और करते हैं फोन को स्टार्ट। देखते हैं फोन का परफॉर्मेंस जो है कैसा हमें दिखाई देता है। तो ये है Vivo का Y83 Pro। कर देते हैं इसको स्टार्ट, और स्टार्ट करने से पहले इसका फिजिकल ओवरव्यू। तो ये है फोन का फ्रंट साइड, जहां पर आपको मिलता है 6.22 इंच का डिस्प्ले साइज, जो कि है SD प्लस के साथ में। यहाँ पर आपको जो है डिस्प्ले पे ही आपको जो है सॉफ्ट कीज देखने को मिलेंगी। देखते हैं फोन के बैक साइड में आपको मिल जाता है यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर, कॉर्नर में मिलता है 13+2 MP का डुअल रियर कैमरा, और इसके अलावा यहाँ पर जो है Vivo की ब्रांडिंग, एंड नीचे लिखा हुआ है डिजाइन बाय Vivo। एंड इसके अलावा देखते हैं फोन के लेफ्ट साइड में आपको मिल जाती है यहाँ पर सिम ट्रे, जिसमें आप जो है डबल सिम के साथ में एक मेमोरी कार्ड भी जो है एक्सपेंड कर सकते हैं। देखते हैं फोन के अप साइड में, तो कोई भी की, कोई भी स्लॉट आपको जो है देखने को नहीं मिलेगा। देखते हैं फोन के राइट साइड में आपको मिल जाते हैं यहाँ पर वॉल्यूम अप डाउन की, और साथ में मिल जाता है आपको पावर ऑन ऑफ की, एंड फोन के नीचे साइड में आपको मिल जाता है 3.5 mm जैक, चार्जिंग स्लॉट, और स्पीकर आपको जो है देखने को मिल जाएगा। कर देते हैं इस फोन को स्टार्ट, और देखते हैं कि फोन का परफॉर्मेंस जो है हमें कैसा दिखाई देता है। जब तक ये फोन स्टार्ट हो जाता है हम इसमें स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको मिलता है 6.22 इंच का HD प्लस डिस्प्ले, जहां पर आपको स्क्रीन रेशियो मिलेगा वो है 19:9 का स्क्रीन रेशियो। एंड इसके अलावा बात करते हैं इसके कैमरे की, तो यहाँ पर आपको जो है डुअल रियर कैमरा मिलेगा, जो कि है 13 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का आपको जो है डुअल रियर कैमरा। एंड इसके अलावा आपको मिलता है फ्रंट कैमरा, जो कि है 8 मेगापिक्सल का, जहां पर यूज किया गया है AI, एंड साथ में यूज किया गया है चिपसेट, जो कि है MediaTek का Helio P22। यहाँ पर आपको जो है CPU मिलेगा वो है 2.0 GHz का ऑक्टा कोर CPU, एंड यहाँ पर आपको जो है वेरिएंट आता है 4GB 64GB। बैटरी आपको मिलेगी 3260 mAh की बैटरी, एंड मेमोरी कार्ड को आप एक्सपेंड कर सकते हो लगाकर 256GB तक का। तो ये है 15,990 रुपए का, जहां पर आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी जो है देखने को मिल जाएगा। आप बताना कि आपको जो है ये फोन कैसा लगा। तो ये फोन हो गया है स्टार्ट। आप देख सकते हैं आपको जो है UI कुछ इस तरीके से जो है देखने को मिलता है, जो कि है सभी Vivo के सेम फोनों में। एंड इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है डिस्प्ले मिलता है, जो कि है 6.22 इंच का IPS LCD स्क्रीन। करते हैं इसमें एक वीडियो प्ले, देखते हैं कि वीडियो का परफॉर्मेंस जो है कैसा हमें दिखाई देगा। क्या ये नॉच जो है वीडियो में डिस्टर्ब करती है या फिर जो है नहीं करती। करते हैं हम इसमें एक वीडियो प्ले। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. तो हमने जो है वीडियो का परफॉर्मेंस देखा, काफी अच्छा परफॉर्मेंस जो है इस वीडियो के साथ में जो है हमें देखने को मिल जाएगा। जहां पर डिस्प्ले यूज किया गया है वो है IPS LCD स्क्रीन, रेजोल्यूशन यूज किया गया है जो कि है 720x1520 जो कि है 19:9 रेशियो के साथ में। परफॉर्मेंस जो है काफी अच्छा हमें देखने को मिल जाता है। अब हम देखते हैं यहाँ पर कैमरे के परफॉर्मेंस, जहां पर यूज किया गया है डबल कैमरा जो कि है 13+2 मेगापिक्सल का। देखते हैं क्या 16,000 रुपए में ये बीट कर सकता है दूसरे ब्रांड्स को या फिर जो है नहीं कर सकता। करते हैं यहाँ पर हम कैमरा क्वालिटी चेक और देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस जो है इस कैमरे का देखने को मिल जाएगा। तो हमने यहाँ पर जो है कुछ इमेजेस कैप्चर कर ली है फ्रंट और रियर कैमरे दोनों से ही। ये वाली इमेज जो है रियर कैमरे से जो है कैप्चर की हुई है एंड यहाँ पर जो है हर इमेज की सेकंड वाली इमेज जो है बुके मोड पे कैप्चर की गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक अच्छा शॉट मिलता है। देख सकते हैं यहाँ पर जो है इमेज क्वालिटी जो है काफी अच्छी हमें जो है देखने को मिल जाती है। यहाँ पर सिंगल कैमरे से हो या फिर जो है डुअल कैमरे से हो, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है बुके मोड का शॉट भी जो है परफेक्ट मिल जाएगा। और इसके अलावा ये है इमेज नॉर्मल मोड पे कैप्चर की हुई एंड इसके अलावा है ये है बुके मोड पे कैप्चर की हुई, जहां पर एक अच्छा शॉट आपको जो है देखने को मिल जाता है। और ये वाली इमेज जो है बुके शॉट पे जो है कैप्चर की गई है। अब बात करते हैं फ्रंट कैमरे की, जो कि है 8 मेगापिक्सल का आपको जो है फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है, जहां पर आपको एक अच्छी क्वालिटी जो है इमेज क्वालिटी आपको जो है देखने को मिल जाती है। ये है यहाँ पर नॉर्मल मोड पे कैप्चर की हुई एंड ये है बुके मोड पे कैप्चर की हुई, जो कि आप देख सकते हैं जो है बैकग्राउंड जो है ब्लर्ड है। एंड इसके अलावा आपको यहाँ पर जो है एक फेस ब्यूटी का जो ऑप्शन मिलता है वो है यहाँ पर नॉर्मल इमेज कैप्चर की हुई, मतलब फेस ब्यूटी से यहाँ पर पोर्ट्रेट जो है ऑन नहीं है एंड ये है फेस ब्यूटी के साथ में पोर्ट्रेट मोड जो है ऑन है। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो एक अच्छी क्वालिटी जो है आपको देखने को मिल जाती है। और आपको अगर फेस को जो है ग्लो करना है तो आप जो है फेस ब्यूटी ऑन करके इमेज जो है कैप्चर कर सकते हैं। हमने देखा यहाँ पर जो है कैमरे का परफॉर्मेंस जो एक अच्छा दिखाई देता है। चलते हैं फोन की सिक्योरिटी में, देखते हैं यहाँ पर जो है सिक्योरिटी में फिंगरप्रिंट सेंसर तो वीवो ने यहाँ पर एटलीस्ट दे दिया एंड इसके अलावा देखते हैं क्या क्या सिक्योरिटी ऑप्शन आपको जो है देखने को मिल जाएगा, जो कि है फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस एंड पासवर्ड। करते हैं हम फिंगरप्रिंट और फेस को रजिस्टर्ड, देखते हैं फिंगरप्रिंट और फेस का परफॉर्मेंस हमें जो है कैसा दिखाई देता है। तो हमने यहाँ पर रजिस्टर कर दिया है अपने सिक्योरिटी में अपना फेस लॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर। करते हैं टच, यहाँ पर फोन जो है अनलॉक्ड हो गया। यहाँ पर हम बोल सकते हैं परफॉर्मेंस जो है फिंगरप्रिंट का काफी अच्छा जो है हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ पर सिंपली आपको जो है टच करना है, आपको फोन जो है अनलॉक हो जाता है। एंड इसके अलावा देखते हैं फेस लॉक की बात। यहाँ पर करता हूँ मैं इस वाले फिंगर से मैंने जो है फिंगरप्रिंट रजिस्टर किया हुआ था, इससे ही मैं करता हूँ अनलॉक और देखता हूँ फेस का परफॉर्मेंस। और देख सकते हैं ये है फेस का परफॉर्मेंस। आप देख सकते हैं काफी अच्छा परफॉर्मेंस जो है फेस लॉक का भी आपको जो है देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं सिक्योरिटी के मामले में कि यहाँ पर जो है सिक्योरिटी जो है इंप्रूव्ड है, ये जो है काफी अच्छा परफॉर्मेंस जो है देखने को मिल जाता है। ये थी Vivo Y83 Pro की अनबॉक्सिंग और एक छोटा सा क्विक रिव्यू। तो ये था आज के वीडियो में। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में, रिलेटिव के साथ में, और कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये फोन Vivo का Y83 और ये वीडियो कैसा लगा। तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसके अलावा आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपकी फोन स्क्रीन पे जो है न्यू गैजेट्स का आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ में आप बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट जो देखने को मिल जाएंगे। तो इतना ही था आज की वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं ऐसे किसी अगले वीडियो में।